Hello everyone, I am Dr. Gayatri, Assistant Professor at Smriti College of Pharmaceutical Education, Indore. In our today's class, we will look at what is acid-base balance and how lungs and kidneys are involved in maintenance of acid-base balance in human body. So, in our previous class, we have seen about different organ systems in which when we saw the functions of those organ systems, we saw that respiratory system and urinary system are involved in maintenance of acid-base balance. So some of you have asked me how respiratory system and urinary system can maintain this acid-base balance in human body. And that is a very interesting question which you have asked. And I really appreciate the fact that you are studying and you are even able to recognize these things. And you are trying to understand what it means. So in our today's class, we will look at what is acid-base balance and how our body maintains acid-base balance. So acid and acid-base balance. So basically, just like every other solution, our blood also has a specific pH or specific acidity and alkalinity, or it has specific. So we know that acidity or alkalinity of a solution is indicated by pH scale. So we know that pH scale is between, the range is between 0 and 14. So 0 represents acidic and 14 represents basic, right? 0 is strongly acidic and 14 is strongly basic. Whereas in the middle value, which is 7, it represents a neutral pH. So every solution has a specific pH. In a similar way, our blood also has a specific pH. So the pH of blood varies between 7.35 and 7.45. So this is the range of our blood pH, and it is mostly maintained at a value of 7.40. So 0 to 7 is acidic and 7 to 14 comes under basic, right? So we can understand that the pH of blood is slightly basic. So it is above 7, that is 7.35 to 7.45. So the pH of the blood is slightly basic. So what happens? Our blood's acidity increases in two conditions. Either the level of acid compounds in our blood is increased, or the level of basic compounds in the body are decreased. So in either of these conditions, the blood's acidity increases, and blood's alkalinity increases when level of base increases or level of acid decreases. So we understand that the level of acid or level of base can increase in two conditions. Either there is an increased production of these acids or bases, or there is a decreased elimination or excretion of these substances. So that's why in certain conditions blood's acidity is increasing, and in certain conditions blood's alkalinity is increasing. So that is what is about blood's alkalinity and acidity. Two main compounds which are involved in maintenance of this acidity and alkalinity of our body are carbon dioxide and bicarbonate. So these are the two compounds which are involved in this process. So we know that carbon dioxide is weakly acidic and bicarbonate is a basic substance. So So based on these products, we can understand that the acidity and alkalinity of the blood. So whenever we go to a doctor, the doctor, if he wants to check if our blood, check the acidity or alkalinity of the blood, what he does is he checks the pH of the blood and also the level of carbon dioxide and bicarbonates in our blood. So till here, what we understood about acid-base balance, जैसे हर solution का
एक एसिडिटी या एल्कलिनिटी होता है, वैसे ही हमारे बॉडी में जो ब्लड होता है, ब्लड का भी एक स्पेसिफिक एसिडिटी और एल्कलिनिटी होता है। सो ये जो एसिडिटी और एल्कलिनिटी का मेजरमेंट किससे हम करते हैं, पीएच स्केल से। तो पीएच स्केल का रेंज क्या है, 0 to 14। सो 0 जो है वो स्ट्रॉन्गली एसिडिक को रिप्रेजेंट करता है, एंड 14 पीएच जो है वो स्ट्रॉन्गली बेसिक को रिप्रेजेंट करता है, एंड पीएच 7 जो है वो न्यूट्रल को रिप्रेजेंट करता है। सो हमारे बॉडी में जो ब्लड है, उस ब्लड का भी ये जो पीएच वैल्यू है वो एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। सो पीएच, ब्लड का पीएच क्या है, द रेंज ऑफ ब्लड पीएच 0.735 to 7.45 के बीच में हमारा ब्लड का पीएच का होना जरूरी है। सो इस ये जब हम देखते हैं, इससे हमें क्या पता चलता है कि हमारा ब्लड जो है वो स्लाइटली बेसिक है इन नेचर। सो हमारा ब्लड का एसिडिटी कब बढ़ेगा, जब हमारे ब्लड में या तो एसिड का लेवल बढ़ रहा है या फिर जो बेस है उसका लेवल कम हो रहा है। और ब्लड का जो एल्कलिनिटी कब ज्यादा होगा, जब बेस का लेवल बढ़ रहा है या एसिड का लेवल कम हो रहा है। सो इन सिचुएशंस में या तो एसिडिटी बढ़ता है या फिर एल्कलिनिटी बढ़ता है। सो एसिड कॉम्पाउंड्स का लेवल्स या बेसिक कॉम्पाउंड्स का लेवल्स कब बढ़ेंगे हमारे ब्लड में, ये तब बढ़ते हैं जब या तो उनका प्रोडक्शन बढ़ गया है या फिर उनका एक्सक्रीशन कम हो गया है। सो इन सिचुएशंस में हमारे जो बॉडी में एसिड कॉम्पाउंड्स है एंड बेसिक कॉम्पाउंड्स है उनका वैल्यू बढ़ जाता है, जिससे ब्लड का एसिडिटी या एल्कलिनिटी बढ़ जाता है। सो ऐसे दो कॉम्पाउंड्स है जिससे हम ब्लड का जो एसिडिटी है एंड एल्कलिनिटी है उसको डिटेक्ट कर सकते हैं, वो है कार्बन डाइऑक्साइड एंड बाइकार्बोनेट। सो जब भी हम डॉक्टर के पास जाते हैं, अगर डॉक्टर को हमारा ब्लड का एसिडिटी या एल्कलिनिटी जानना होता है, तब वो ब्लड का पीएच चेक करते हैं और ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड और बाइकार्बोनेट का कितना अमाउंट है वो चेक करते हैं। सो दैट इज अबाउट एसिडिटी एंड एल्कलिनिटी ऑफ ब्लड। सो ये जो ब्लड है इसका पीएच इस रेंज में मेंटेन करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर इस रेंज से थोड़ा भी और डिफर हो जाए, ऑल्टर हो जाए हमारा ब्लड का पीएच, वो बहुत सारे ऑर्गन्स, हमारे बॉडी में जो ऑर्गन्स हैं उनको बहुत नेगेटिवली अफेक्ट करता है। सो ये जो ब्लड का पीएच है वो प्रिसाइजली इस रेंज के अंदर ही मेंटेन किया जाता है, यूजुअली अबाउट 7.45। सो द मेंटेनेंस ऑफ ब्लड पीएच बिटवीन 7.35 एंड 7.45 इज वेरी एसेंशियल फॉर नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ आवर ऑर्गन्स। सो इवन अ स्लाइट वेरिएशन इन दिस पीएच ऑफ द ब्लड रिजल्ट्स इन सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस। सो दैट्स व्हाई पीएच इज मेंटेन बिटवीन दिस रेंज एंड यूजुअली एट 7.40। सो कंट्रोल ऑफ एसिड बेस बैलेंस, सो ये है हमारा ब्लड का एसिड बेस बैलेंस क्या है, वो उसका रेंज क्या है, इसके बारे में हमने देखा है। सो इसको इस रेंज में रखने के लिए हमारा बॉडी क्या करता है, क्या मैकेनिज्म से हमारा बॉडी ब्लड का पीएच 7.35 to 7.45 के बीच में रखता है, वो हम अभी देखेंगे। सो ये जो कंट्रोल ऑफ एसिड बेस बैलेंस, सो एज आई टोल्ड यू माइनर डिविएशन इन पीएच कैन रिजल्ट इन सीवियर इफेक्ट्स ऑन डिफरेंट ऑर्गन्स इन आवर बॉडी। सो कंट्रोल ऑफ एसिड बेस बैलेंस इज वेरी एसेंशियल। सो इट इज डन बाय सेवरल मैकेनिज्म्स व्हिच इन्वॉल्व लंग्स, किडनीज एंड बफर सिस्टम्स। सो द डाउट व्हिच यू आस्क मी इज हाउ लंग्स एंड किडनीज आर इन्वॉल्व इन मेंटेनिंग ऑफ एसिड बेस बैलेंस इन ह्यूमन बॉडी। सो वी विल लुक एट व्हाट दैट इज। सो रोल ऑफ लंग्स, सो लंग्स से हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली ब्रीथिंग। सो ब्रीथिंग में क्या होता है, एक्सहेलेशन होता है और इनहेलेशन होता है। सो इनहेलेशन से हम ऑक्सीजन को अंदर ले रहे हैं और एक्सहेलेशन से कार्बन डाइऑक्साइड को हम बाहर
एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में निकाल रहे हैं. सो बेसिकली द फंक्शन ऑफ लंग्स इज इन्वॉल्व इन ब्रीथिंग, दैट इज रेस्पिरेशन. सो रेस्पिरेशन, व्हाट डू वी डू इन रेस्पिरेशन? वी इनहेल एंड एक्सहेल. सो व्हेन वी इनहेल वी आर टेकिंग ऑक्सीजन इनसाइड एंड व्हेन वी एक्सहेल वी आर रिमूविंग कार्बन डाइऑक्साइड आउटसाइड. सो एज आई टोल्ड यू कार्बन डाइऑक्साइड इज एसिडिक इन नेचर. So when we were learning about homeostasis in our previous class, we have seen how oxygen goes into our body and then it enters plasma and then from there it is taken up by cells and in cells metabolic waste product carbon dioxide is formed and it again through the same process it is excreted or sent out of the body. So we understand that just like continuously हम लोग जैसे कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन वी आर टेकिंग, सो कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन इज बीइंग टेकन अप बाय द सेल्स इन आवर बॉडी. सो कंटिन्यूअसली कार्बन डाइऑक्साइड इज आल्सो प्रोड्यूस्ड एज अ मेटाबॉलिक वेस्ट बाय आवर सेल्स. सो जैसे हम लोग कंटिन्यूअसली ब्रीथिंग कर रहे हैं वैसे हम कंटिन्यूअसली ऑक्सीजन अंदर ले रहे हैं और उसके साथ साथ कंटिन्यूअसली जो सेल्स है वो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहे हैं. सो जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो कंटिन्यूअसली प्रोड्यूस हो रहा है और उसको कंटिन्यूअसली बॉडी से बाहर निकालना भी जरूरी है. सो ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो माइल्डली एसिडिक इन नेचर है. सो ये कार्बन डाइऑक्साइड बेसिकली एक एसिड है, एसिडिक सब्सटेंस है. सो जब अगर कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल्स बढ़ गए हमारे बॉडी में उसका मतलब क्या है? क्योंकि ये एसिड है हमारे ब्लड में एसिड बढ़ जाता है. सो एसिड अगर बढ़ गया तो पीएच का क्या होगा? पीएच कम होगा क्योंकि 7 के अंदर 7 बिलो 7 इज एसिडिक, राइट? पीएच अबव 7 इज बेसिक. सो अगर हमारे ब्लड में एसिड बढ़ गया है तब हमारा ब्लड का पीएच कम हो जाएगा. सो व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड लेवल्स इंक्रीज the blood pH decreases, that means our blood becomes acidic. So हमारे lungs के through जो है carbon dioxide continuously बाहर send करना जरूरी है और ये carbon dioxide जो है वो acidic है. So ये जो हमारा breathing है ना उसको हम लोग हमारे breathing का एक speed है और एक depth है. उसका मतलब ये है कि हम लोग एक रिदम में ब्रीथ करते हैं. जैसे हम डीप अगर हम लोग बहुत दौड़ के आए तब हम क्या करते हैं? बहुत फास्ट ब्रीथिंग होता है हमारा, राइट? और अगर हम लोग कुछ कंडीशन में हम लोग बहुत डीप ब्रीथ करते हैं जैसे वो, सो दैट इज डीप ब्रीथिंग. सो हम जब नॉर्मल कंडीशन में हमारा ब्रीथिंग जो है ऑलमोस्ट सेम पेस होता है, जैसे नॉर्मल स्पीड होता है ब्रीथिंग का और नॉर्मल डेप्थ होता है. हम लोग हर ब्रेथ ऐसे नहीं करते रहे और उसके साथ साथ हम लोग हर बार ऐसे फास्टली ब्रीथ नहीं करते रहे, ऐसे नहीं करते. सो ये क्या हमारे बॉडी में ये क्या सिस्टम है जो हमारे ब्रीथिंग के स्पीड और डेप्थ को कंट्रोल करता है? वो है हमारा ब्रेन. हमारा ब्रेन जो है वो हमारे ब्रीथिंग का स्पीड और डेप्थ को कंट्रोल करता है. सो बेसिकली ब्रेन इज इन्वॉल्व इन कंट्रोल ऑफ स्पीड एंड डेप्थ ऑफ द ब्रीथिंग. सो स्पीड एंड डेप्थ जब हमारा ब्रीथिंग कंट्रोल करता है उसका मतलब क्या है? जितना कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सहेलेशन के थ्रू बाहर जा रहा है वो भी बेसिकली ब्रेन ही कंट्रोल कर रहा है, क्योंकि हमारे ब्रीथिंग पे ही डिपेंड होगा ना. हमारे ब्रीथिंग पे ही कितना ऑक्सीजन अंदर जा रहा है वो डिपेंड होगा और हमारे ब्रीथिंग पे ही कितना कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जा रहा है वो भी डिपेंड होगा. सो वो ये ब्रीथिंग का जो स्पीड और डेप्थ को कंट्रोल करते हुए ब्रेन क्या करता है? कार्बन डाइऑक्साइड, कितना कार्बन डाइऑक्साइड हम लोग एक्सहेल करते हैं उसको भी कंट्रोल करता है. सो ब्रेन इज कंट्रोलिंग द अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड दैट इज एक्सहेल्ड थ्रू द लंग्स. ये सब प्रोसेस बेसिकली ब्रेन कंट्रोल कर रहा है, बट वो किससे रहा है? लंग्स के थ्रू हो रहा है. सो अगर हमारा ब्रीथिंग जो है फास्ट और डीप
डीप है, जैसे जैसे मैंने अभी आपको बताया था। सो हमारा ब्रीदिंग नॉर्मल पेस में चलता है, जो स्लो है और बहुत ही डीप नहीं है, जो नॉर्मल है। पर अगर हमारा ब्रीदिंग बहुत फास्ट और डीप हो जाएगा, उसका मतलब बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल होता जाएगा, उसका मतलब ब्लड का जो है जो, तो क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल हो जा रहा है। इसके इससे क्या होगा, ब्लड कार्बन डाइऑक्साइड क्या है, एसिडिक है, राइट। सो ब्लड का एसिडिटी का क्या होगा, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जा रहा है, सो ब्लड का एसिडिटी कम हो जाएगा। ब्लड का एसिडिटी कम हो जाएगा तो ब्लड का पीएच का क्या होगा, पीएच बढ़ जाएगा। सो फास्टर एंड डीपर ब्रीथिंग रिजल्ट्स इन इंक्रीज कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेलेशन विच रिजल्ट्स इन इंक्रीज ऑफ ब्लड पीएच। सो ब्लड का पीएच बढ़ जाता है तो ब्लड का जो है एसिडिटी कम हो जाता है। सो बाय एडजस्टिंग द स्पीड एंड डेप्थ ऑफ द ब्रीथिंग, ब्रेन एंड लंग्स रेगुलेट ब्लड पीएच मिनट बाय मिनट। सो इससे हमें क्या समझ में आता है, ब्रेन जो है वो कंट्रोल कर रहा है किस चीज को, हमारे ब्रीदिंग के डेप्थ और स्पीड को, और वो किससे, किसके थ्रू हो रहा है, लंग्स के थ्रू हो रहा है। सो ये हमारे ब्रीदिंग के स्पीड और डेप्थ को कंट्रोल करते हुए बेसिकली हमारे ब्रेन और लंग्स हमारे बॉडी में कितना अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड है उसको कंट्रोल करते हैं। सो ये जो चीज है ये हर मिनट बाय मिनट होता है, क्योंकि हमारे बॉडी में कंटिन्यूसली कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है, राइट। सो इसीलिए हमारे ब्रेन और लंग्स को भी इसको रेगुलेट करना, मिनट बाय मिनट रेगुलेट करना जरूरी है। सो दैट इज हाउ लंग्स आर इन्वॉल्व इन रेगुलेशन ऑफ एसिड बेस बैलेंस इन आर बॉडी। सो लंग्स किस में आता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में आता है। सो दैट्स व्हाई इन फंक्शंस ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम वी हैव सीन दैट इट इज इन्वॉल्व इन मेंटेनेंस ऑफ एसिड बेस बैलेंस। सो नेक्स्ट इज रोल ऑफ किडनीज इन मेंटेनिंग दिस एसिड बेस बैलेंस। सो व्हाट इज द मेन फंक्शन ऑफ किडनीज, मेन फंक्शन ऑफ किडनीज इज एक्सक्रीशन इन द फॉर्म ऑफ यूरिन। सो किडनीज जो है दे रेगुलेट द एसिड बेस बैलेंस बाय एक्सक्रीटिंग द एक्सेस एसिड्स एंड बेसेस। सो बेसिकली किडनीज क्या करते हैं, दे मेंटेन द एसिड बेस बैलेंस बाय एक्सक्रीशन ऑफ एक्सेस ऑफ एसिड्स एंड बेसेस। जो एक्सेस एसिड एंड बेसेस हमारे बॉडी में होते हैं उसको एक्सक्रीट करने में किडनीज हेल्प करते हैं। सो बेसिकली एज एन ओवरव्यू दैट इज हाउ किडनीज आर इन्वॉल्व इन मेंटेनेंस ऑफ एसिड बेस बैलेंस। जैसे फॉर एग्जाम्पल जो बाइकार्बोनेट है, ये बाइकार्बोनेट जो है उसका 85-90% ऑफ द बाइकार्बोनेट इज रीअब्सॉर्ब्ड बाय किडनीज। सो दैट्स हाउ इन सिमिलर वेज दीज किडनीज हेल्प इन रेगुलेटिंग द एसिड बेस बैलेंस। बट हमने देखा था कि लंग्स जो है विद द हेल्प ऑफ ब्रेन व्हाट दे डू, दे मेंटेन द एसिड बेस बैलेंस बाय कंट्रोलिंग द अमाउंट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड दैट इज एक्सक्रीटेड मिनट बाय मिनट। मतलब हर मिनट उसका कार्बन डाइऑक्साइड कितना एक्सक्रीट हो रहा है हमारे बॉडी से, कितना बाहर जा रहा है वो कंट्रोल करते हैं लंग्स। सो वो कितने टाइम में कर रहे हैं, हर मिनट कर रहे हैं। बट देन व्हेन इट कम्स टू किडनीज, किडनीज जो है ये एडजस्टमेंट्स स्लोली करते हैं। सो लंग्स जो है हर मिनट करता है, बट देन किडनीज जो है ये बहुत स्लोली करते हैं ये जो एसिड बेस बैलेंस मेंटेन करने का प्रोसेस। सो इसलिए दिस इट जनरली टेक्स सेवरल डेज। सो लंग्स जो है मिनट बाय मिनट कंट्रोल करते हैं, एंड देन किडनीज जो है ओवर बहुत दिन का टाइम लेते हैं ये प्रोसेस करने में। एंड देन रोल ऑफ बफर सिस्टम। सो बफर सिस्टम का मतलब क्या है, हमें पता है कि बफर सिस्टम एक ऐसा सॉल्यूशन है जिसमें एसिड या बेस ऐड करने के बाद भी उसका पीएच चेंज नहीं होगा। मतलब उसका पीएच जो है एसिड और बेस के ऐड करने के बाद भी
रेसिस्टेंस दिखाएगा पीएच चेंज के तरफ. सो दोज आर एसिड बेस, दोज आर बफर सिस्टम्स. सो हमारे बॉडी में जो है उसमें कुछ नेचुरल केमिकल बफर सिस्टम्स अवेलेबल है. सो ये बफर सिस्टम्स भी हमारे बॉडी के एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन करने में हेल्प करते हैं. जैसे व्हेनेवर देयर इज अ दे गार्ड अगेंस्ट सडन शिफ्ट इन एसिडिटी एंड एल्कलिनिटी. क्योंकि ये बफर सिस्टम्स हैं हमारे बॉडी में जो सडन, अगर सडनली एसिडिटी में या एल्कलिनिटी में कोई चेंज आ रहा है उसको होने से ये बफर सिस्टम्स रोकते हैं. एंड देन दे आर कॉम्बिनेशन ऑफ बॉडीज ओन नेचुरली अकरिंग वीक एसिड्स एंड बेसिस. सो बेसिकली बफर सिस्टम्स वही है. सो ये जो बफर सिस्टम्स है हमारे बॉडी में दे आर नेचुरली अकरिंग, मतलब हमारे बॉडी में खुद नेचुरली प्रेजेंट होते हैं ये बफर सिस्टम्स. सो ये जो बफर सिस्टम्स है, हमें पता है कि बफर सिस्टम इंडिविजुअल नहीं रहता है, नहीं, दे एग्जिस्ट इन पेस दैट आर इन बैलेंस अंडर नॉर्मल पीएच कंडीशंस. सो जो नॉर्मल पीएच कंडीशंस है उसमें ये एक परफेक्ट बैलेंस में रहते हैं ये बफर सिस्टम्स. सो ये एसिड बेस बैलेंस कैसे मेंटेन करते हैं, दे वर्क बाय एडजस्टिंग द प्रोपोर्शन ऑफ एसिड एंड बेस. सो जब भी एसिड या बेस का लेवल बढ़ता है तो उस टाइम पे उसका प्रोपोर्शन वो नॉर्मल करता है या एडजस्ट करता है. सो बेसिक नॉर्मल कंडीशंस में भी, जैसे लैब में भी अगर हम बफर सिस्टम्स ले तो बफर सिस्टम्स का वही फंक्शन होता है कि एसिड और बेस का लेवल चेंज होने पर भी वो पीएच को नॉर्मल रखते हैं. सो इन द सेम वे बॉडी ऑल्सो दे एक्ट बाय सेम मैकेनिज्म. सो दे वर्क बाय एडजस्टिंग द प्रोपोर्शन ऑफ एसिड एंड बेस. सो जब भी कोई डिफरेंस आता है, कोई ऑल्ट्रेशन आता है एसिड बेस का वैल्यू में, वो प्रोपोर्शन को वो एडजस्ट करते हैं. सो एडजस्ट करने से क्या होता है, जो पीएच चेंज हो, जैसे सोचिए अगर एसिड का लेवल बढ़ गया हमारे ब्लड में, ठीक है, और ये बफर एसिड का लेवल बढ़ जाएगा तब क्या होगा, पीएच जो है वो कम हो जाएगा. क्योंकि लेसर द पीएच ग्रेटर द एसिडिटी ऑफ द सॉल्यूशन. सो पीएच जो है वो कम हो गया है और ये बफर सिस्टम जो, सो एसिड बढ़ गया है उसका मतलब बेस का क्वांटिटी कम हो गया है. सो इसका मतलब एसिड बढ़ गया, बेस कम हो गया और पीएच जो है वो कम हुआ है. सो इसका मतलब हमारे बॉडी में एसिडिटी बढ़ गया है. उस कंडीशन में ये बफर सिस्टम क्या करते हैं, ये जो प्रोपोर्शन है इसको एडजस्ट करते हैं, ये एसिड एंड बेस का प्रोपोर्शन. उसके वजह से जो पीएच, सोचो पीएच 7.40 था और ये एसिडिटी बढ़ गया है अचानक से और ये पीएच जो है ये जा रहा है 6.5 तक, पर ये बफर सिस्टम जब एक्ट करने लगेगा तो ये ड्रास्टिक जो पीएच चेंज है वो होने से रोकेगा. सो उसके वजह से क्या होगा, पीएच चेंज जो है वो मिनिमाइज करता है. सो ये प्रोपोर्शन को बैलेंस करने के वजह से पीएच चेंज सोचो 7.4 से मैक्सिमम 7.30 हो सकता है. सो दैट इज हाउ दीज बफर सिस्टम्स फंक्शन एंड दे हेल्प इन रेगुलेटिंग दिस एसिड बेस बैलेंस. सो दैट इज अबाउट द रोल ऑफ लंग्स, किडनीज एंड बफर सिस्टम्स इन मेंटेनिंग ऑफ एसिड बेस बैलेंस इन ह्यूमन बॉडी. सो दिस इज हाउ द एसिड बेस बैलेंस इन ह्यूमन बॉडी इज मेंटेन्ड एंड दिस इज व्हाट इज एसिड बेस बैलेंस इज ऑल अबाउट. सो जो हमारा ब्लड का पीएच है वो क्या है, 7.35 टू 7.45 एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंटेन द ब्लड पीएच लेवल बिटवीन दिस वैल्यू. क्योंकि व्हेनेवर द ब्लड पीएच चेंजेस इट सीवियरली अफेक्ट्स अदर मेनी ऑर्गन्स इन द बॉडी. सो दैट इज द रीजन व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू कंट्रोल द एसिड बेस बैलेंस, दैट इज द पीएच ऑफ आवर ब्लड. सो दिस इज डन बाय व्हाट मैकेनिज्म, दिस इज डन बाय लंग्स दैट इज रेस्पिरेटरी सिस्टम, किडनीज व्हिच आर अ पार्ट ऑफ यूरिनरी सिस्टम एंड बफर सिस्टम. सो दैट इज व्हाई व्हेन वी वर लुकिंग एट डिफरेंट ऑर्गन सिस्टम्स इन ह्यूमन बॉडी वी हैव सीन दैट
in both respiratory system as well as urinary system. We have seen that their function is to maintain the acid-base balance. So this is about acid-base balance. Hope you all understood. Thank you.